जो आपकी हड्डियों से ये कट-कट की आवाज़ आती है, क्या आपको पता है कि ये कहाँ से आती है? ये किसकी कमी से आती है? तो जो आपके हड्डियों से कटकटाहट की आवाज़ होती है, तो इसका मतलब ये होता है कि आपके बॉडी में लुब्रिकेंट की कमी हो गई है। उस वक़्त आपको शरीर को अधिक मात्रा में कैल्शियम की ज़रूरत होती है, क्योंकि लुब्रिकेंट जो बनता है वो कैल्शियम से ही बनता है। उस वक़्त आपको खान-पान में परिवर्तन करके अधिक मात्रा में पनीर, दूध और कैल्शियम युक्त आहार लेना चाहिए, जिसमें अधिक मात्रा में कैल्शियम मिले। जैसे इन सब का सेवन करने से हमारे बॉडी में कैल्शियम की प्राप्ति होगी और जो ये कटकटाहट की आवाज़ है ये कम हो जाएगी। तो ऐसी हेल्दी इन्फॉर्मेशन वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें।